पेट मेडिसिटी जब मैं गया था बन्नी को लेकर, तो मैंने वहाँ पर डॉक्टर को वीडियो दिखाई थी इसकी। उन्होंने बोला था कि इसको लेकर आना पड़ेगा, लेकिन मैं आप लोगों को सच-सच बताऊँ तो मैं इतना अफ़ोर्ड नहीं कर पाऊँगा। एक डॉगी में बहुत ज़्यादा पैसे लग जाते हैं, तो मेरे पास इतने पैसे हैं नहीं कि मैं इतने लगा सकूँ। बाकी जितना हो सकेगा, जितना ट्रीटमेंट मैं बाहर इसका कर सकूँगा, पूरी कोशिश करूँगा इसको जल्दी से जल्दी ठीक कर दूँ। बाकी मैं अभी इसको अच्छी तरीके से जो है स्प्रे कर रहा हूँ, और इसका माइंड डाइवर्ट करने के लिए मैंने इसको पेडिग्री दे दिया है। ये उसे खा रहा है और मैं अच्छी तरीके से जो है स्प्रे कर रहा हूँ इसके अंदर।